चावल खाओ ना मिट्टू। मम्मा को प्यारी कर रहा है मिट्टू तो शोर बच्चा है, मम्मा को प्यारी करता है। मिट्टू मिट्टू बेबी खा लो। चावल खाएगा क्या मिट्टू? क्या खा रहा है मिट्टू? मिट्टू क्या खा रहा है? दीदी का बच्चा है क्या? मिट्टू है। मिट्टू मिर्ची खाएगा? मिट्टू मिट्टू बेबी, मिट्टू बेबी, मिट्टू बेबी, मिट्टू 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 वो मेरा बच्चा। अरे मेरा मिट्टू मिर्ची खाएगा। बेबी मिट्टू को मिर्ची बहुत पसंद है क्या? मिट्टू का फेवरेट है। मिर्ची तो मिट्टू की फेवरेट डिश है।